पेट से निकलते ये आवाज तो सुना ही होगा ना। इसका कारण भूख नहीं है। समझाता हूँ ये आवाज क्यों निकलती। इसका साइंटिफिक नाम है बोरबोरी। हमारे पेट से वो गुरगुर आवाज तभी निकलती है जब डाइजेशन का काम चल रहा होता है। इस प्रोसेस के दौरान स्टोमक और इंटेस्टाइन हमेशा हिलते रहते हैं, खासकर जब पेट खाली रहता है। ये मसल्स मूव करते हैं ताकि फूड, लिक्विड और गैस आगे मूव करे और बस आवाज निकल जाती है। पेट खाली होने पे ही ज्यादातर आवाज होती है। मतलब ये जरूरी नहीं कि भूख लगी। वैसे भूख तभी लगती है जब पेट खाली हो। मतलब आप समझ गए ना। और ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक सब्सक्राइब कर लेना।